दोस्तों आज हम बनाएंगे स्वाद व सेहत से भरपूर अदरक की तीखी बर्फ़ी। ये बर्फ़ी सर्दी के मौसम में आपके लिए व आपके परिवार के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। सर्दी, खांसी, ज़ुकाम व गले में खराश होने पर आप ये अदरक की बर्फ़ी खा सकते हैं। आप इस अदरक की बर्फ़ी को एक बार बनाकर पूरी सर्दियाँ रख कर खा सकते हैं। ये अदरक की बर्फ़ी बच्चे हों या बड़े सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं अदरक की तीखी बर्फ़ी। अदरक की मिठाई बनाने के लिए ये मैंने 200 ग्राम अदरक लिया है। अदरक को मैंने छीलकर अच्छे से वॉश कर लिया है। मिठाई बनाने के लिए आप जब भी अदरक लें नया वाला लें जिसमें रेशे ना हो। ये देखिए मैं आपको अदरक को काट कर दिखाती हूँ, इसके अंदर बिल्कुल भी रेशे नहीं है। ये देखिए मिठाई बनाने के लिए मैंने नया अदरक लिया है। पुराने अदरक में काफ़ी बाल होते हैं और उसकी मिठाई अच्छी नहीं बनती। अदरक को हम छोटे छोटे पीस में कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने सभी अदरक को छोटा छोटा कट कर लिया है। अब हम अदरक को मिक्सी के जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। बारीक कटे हुए अदरक को मिक्सी के जार में डाल लें। अब हम इसे पीस लेंगे। ये देखिए मैंने अदरक को पीस लिया है। अभी हमारा अदरक ये मोटा पीसा है। अब मैं इसमें 1/4 कप दूध डाल दूंगी। दूध डालकर हम अदरक को एकदम बारीक स्मूथ पीस लेंगे। दूध डालने से अदरक का तीखापन कुछ कम हो जाता है। ये देखिए मैंने अदरक को एकदम बारीक पीस लिया है। अदरक का एकदम स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार है। गैस को ऑन करें और इसमें एक पैन रख लें। अब इसमें 1 टेबल स्पून देसी घी डाल लें। गैस की आंच को मीडियम ही रखें। घी मेल्ट होने पर हम इसमें अपना अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अदरक के पेस्ट को मीडियम आंच पर 4 से 5 मिनट लगातार चलाते हुए भून लें। मुझे अदरक को मीडियम आंच पर भूनते हुए 5 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। मैं इसमें 1.5 कप चीनी डाल रही हूँ। वज़न में ये 300 ग्राम है। अदरक की मिठाई में हम चीनी ज़्यादा इसलिए डालते हैं ताकि अदरक का तीखापन कम हो जाए। अब इसे चलाते हुए मिला लें। ये देखिए जैसे जैसे हमारी चीनी मेल्ट होती जाएगी हमारा मिश्रण पतला होता जाएगा। गैस की आंच को तेज़ कर लें और इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारा मिश्रण भी लिक्विडी हो गया है। अब हमें इसे मिठाई जमने वाली कंसिस्टेंसी आने तक पकाना है। गैस की आंच को मीडियम ही रखें और इसे लगातार चलाते हुए पका लें। ये देखिए हमारा मिश्रण पहले से गाढ़ा हो गया है। अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है जब तक कि मिठाई जमने वाली कंसिस्टेंसी तक ना आ जाए। गैस की आंच को स्लो कर लें। अब मैं इसमें 1/4 टीस्पून छोटी इलायची पाउडर डाल दूंगी। छोटी इलायची पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। छोटी इलायची पाउडर डालकर चलाते हुए अच्छे से मिला लें। ये देखिए अब हमारा मिश्रण मिठाई जमाने के लिए एकदम तैयार है। गैस को बंद कर दें। मिठाई जमाने वाली ट्रे को घी लगाकर चिकना कर लें। अब हम अपने अदरक के मिश्रण को मिठाई जमाने वाली ट्रे में डाल देंगे। अब इसे पूरी ट्रे में फैला लें। ये देखिए मैंने इसे ट्रे पर अच्छे से फैला दिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। क्योंकि ये अदरक की मिठाई है और ये काफ़ी तीखी होती है इसीलिए हम इसे बहुत ही छोटी छोटी बाइट्स में कट करेंगे। ये देखिए मैंने अदरक की मिठाई को बहुत ही छोटी छोटी बाइट्स में कट कर लिया है। अदरक की मिठाई को तुरंत ही कट करना होता है वरना ये सेट हो जाती है और फिर इसकी कटिंग होना बहुत मुश्किल हो जाता है। अब हम इसे थोड़ी देर इसी तरह रखा रहने देंगे। 5 से 10 मिनट बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी टेस्टी अदरक की बर्फ़ी बनकर तैयार है। इसे जमने में सिर्फ 5 मिनट का समय लगता है। ये बर्फ़ी सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। ये देखिए हमारी अदरक की तीखी बर्फ़ी बनकर तैयार है। आप इसे एक बार बनाकर किसी एयरटाइट डिब्बे में भरकर 3 महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं।